Hi dear friends, I Dharmendra Soni welcome you to my YouTube channel PDS Classes. Today in this video we are going to discuss the second chapter Nelson Mandela Long Walk to Freedom. Let us first discuss about Nelson Mandela. Nelson Mandela was born on 18th July 1918 in South Africa. He fought against apartheid regime of South Africa which believed in racialism. Dear friends, here is a word apartheid. In class 9th you have gone through this chapter. It is a policy of racial discrimination. This policy was practiced by the whites against the black in South Africa. Kalo aur goro ke beech mein bhedbhav. की जो परंपरा वहां शुरू हुई थी उसी को अपार्थेड कहते हैं, जहां पर ब्लैक्स को इन्फीरियर माना जाता था। He spent more than 30 years in South Africa's prison. He became the first black president of South Africa in 1994. Yes, dear friends, Nelson Mandela ने अपनी लाइफ के लगभग 3 decades प्रिजन में बिताए against this system of apartheid. और जब साउथ अफ्रीका फ्री हुआ, he became the first black president of South Africa. The given passage forms a part of the autobiography of Nelson Mandela's and it was entitled Long Walk to Freedom. आपका दिया गया चैप्टर नेल्सन मंडेला की ऑटोबायोग्राफी का पार्ट है जिसका नाम है Long Walk to Freedom. उसी में से ही इस लेसन को लिया गया है। The given chapter is a saga. Saga, it means a tale of the glorious struggle that the blacks of South Africa waged against the apartheid regime to gain freedom. Now the main study points are, first we will discuss the chapter at a glance, it means the short review of the chapter. Then we will talk about word meaning. Summary and important points will be discussed. Important lines of the text will be explained so that you are able to answer the long answer questions. Then we will discuss the character sketch of Nelson Mandela. Then few of the important question answers will be discussed. Now, let's have a chapter at a glance. It is the very short summary. The lesson is a tribute. The word that is given here, tribute, iska matlab hota hai shradhanjali. So, ye lesson shradhanjali hai to those black heroes and patriots who struggled against the apartheid or the racist regime of South Africa. Nelson Mandela ne is chapter ke through जो साउथ अफ्रीका के ब्लैक हीरोज है और वो देशभक्त जिन्होंने अपार्थेड के खिलाफ संघर्ष किया था, उन लोगों को श्रद्धांजलि देने की कोशिश की है। The chapter marks the description of the inauguration ceremony held in the Union Building, attended by politicians and dignitaries from more than 140 countries. इस चैप्टर में आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, किसका मिलेगा ये आपको याद रखना है। द फर्स्ट पॉइंट सेज द इनॉग्रेशन सेरेमनी। इनॉग्रेशन का मतलब होता है उद्घाटन करना, किसी भी चीज की शुरुआत करना। तो एक फंक्शन ऑर्गेनाइज किया गया था जब साउथ अफ्रीका की फर्स्ट डेमोक्रेसी की बिगनिंग हो रही थी और इस दिन जो गवर्नमेंट बनी थी वो गवर्नमेंट थी नॉन रेशियल गवर्नमेंट, ऐसी गवर्नमेंट जो किसी रेस इट मींस ब्लैक और वाइट पर डिपेंड न हो और दोनों की हो, तो उसकी शुरुआत इस दिन होने जा रही थी। जो प्लेस था उस प्लेस का नाम था यूनियन बिल्डिंग, ये आपको ध्यान में रखना है। इस फंक्शन को अटेंड करने के लिए मैनी पॉलिटिशियंस एंड द डिग्निटरीज रेस्पेक्टफुल पर्सन 140 कंट्री से अटेंड करने के लिए भी आए थे। Nelson Mandela gives a message of peace and unity to all mankind. वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि शांति और एकता दुनिया के और देश के अस्तित्व को बनाए रखेगी।
नेल्सन मंडेला फॉरसीज अ न्यू रेजिम। रेजिम का मतलब होता है गवर्नमेंट। जब वो पहले प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने अपनी गवर्नमेंट के थ्रू एक विजन देखा जो इक्वेलिटी ऑफ मैन और वुमन के ऊपर बेस्ड होगी। देयर विल बी नो वन इन्फीरियर एंड नो वन विल बी सुपीरियर। नेल्सन मंडेला होप्स दैट इन द न्यू गवर्नमेंट देयर विल बी नो एक्सप्लोइटेशन। ये फ्रेंड्स एक्सप्लोइटेशन वर्ड का मतलब होता है शोषण। अब आप 10th क्लास में हो, आपको नए नए वर्ड्स याद रखने हैं, जहां किसी का भी शोषण ना हो, कोई रेस के बेसिस पर कोई छोटा और बड़ा ना हो। सेग्रीगेशन का मतलब होता है किसी को भी सेपरेट करके न रखा जाए, सबको इक्वल माना जाए। तो नेल्सन मंडेला ने सोचा कि जो मेरी नई गवर्नमेंट है उसमें कोई शोषण नहीं होगा, नो वन विल बी सुपीरियर और इन्फीरियर, नो अपार्थेड विल बी देयर, इट विल नॉट बी अ रेशियल गवर्नमेंट। तो कुल मिला के नेल्सन मंडेला के सारे व्यूज को प्रेजेंट करने के लिए ये चैप्टर आपके सामने दिया गया है। Now there are some important terms to remember. The first word is amphitheater. दोस्तों amphitheater is a building without a roof, जिसके ऊपर छत नहीं होती है। It has many rows of seats. ये आप पुराने समय में ग्रीस में देख सकते हैं, जब स्पोर्ट्स इवेंट ग्रीस में ऑर्गेनाइज होती थी उस समय सर्क्यूलर वे में बिल्डिंग्स को खड़ा किया जाता था। इस तरह की जो बिल्डिंग है जिसके ऊपर छत न हो, they were known as amphitheater. The second word is deprivation. State of not having one's rightful benefit, वंचित रखना। अगर किसी व्यक्ति को अपने अधिकार न मिले तो उसे वंचित रखना कहते हैं। Despise it means a very low opinion of or to dislike. किसी को ना पसंद करना या किसी के बारे में बहुत छोटी राय रखना, that is known as despise. अगर आप इसके synonym की बात करो तो it can be hatred. The fourth word is martyrs. Martyrs it means शहीद। वो लोग जिन्होंने देश के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी वो मार्टियर्स कहलाते हैं। वन हु वॉलंटेरिली सफर्ड और डाइड फॉर सम नोबल कॉज। सैक्रिफाइस का मतलब होता है बलिदान। ऑफर द लाइफ फॉर अ नोबल कॉज, एक अच्छे कारण के लिए अपनी जान भी आगे सुपुर्द कर देना सैक्रिफाइस कहलाता है। ट्विन का मतलब होता है टू। ट्विन यहाँ पर ऑब्लिगेशन के साथ यूज किया जाएगा। एक आदमी की दो ड्यूटीज होती है, दैट इज नोन एज ट्विन ऑब्लिगेशंस। ऑब्लिगेशन वर्ड का मतलब होता है मॉरल ड्यूटीज दैट मस्ट बी फुलफिल्ड। एक ऐसा नैतिक कर्तव्य जो आपको करना ही पड़ेगा। सपोज यू आर द ओनली सन ऑफ योर पेरेंट और यू आर ओनली डॉटर ऑफ योर पेरेंट, इसके अलावा और कोई बच्चा नहीं है, तो इट बिकम्स योर ड्यूटी टू सर्व योर पेरेंट, देन इट विल बी योर ऑब्लिगेशन। प्लेज। प्लेज वर्ड का मतलब होता है अ स्ट्रॉन्ग प्रॉमिस, एक वादा करना। सिंपली आप कह सकते हो जब आप एक कसम या शपथ ले रहे हो कि मैं ये काम करूंगा, देन इट विल बी नोन एज प्लेज। डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव करना। Being treated differently or unfavorably, जब दो पर्सन के बीच में डिफरेंस को क्रिएट किया जाए, भेदभाव बनाया जाए, तब ये डिस्क्रिमिनेशन कहलाता है। 10th is a rainbow gathering of different colors and nations. A beautiful coming together of various peoples like the colors in rainbow. जिस तरीके से रेनबो में अलग अलग रंग होते हैं, ठीक इसी प्रकार से लगभग 140 कंट्रीज के पीपल साउथ अफ्रीका आए थे ऑन द इनॉग्रेशन सेरेमनी। दैट्स व्हाई दैट गैदरिंग वाज नोन एज अ रेनबो गैदरिंग। द लास्ट वर्ड इज अ ट्विलाइट एग्जिस्टेंस। इट मींस अ हाफ सीक्रेट लाइफ, लाइक अ लाइफ लिव्ड इन द फेडिंग लाइट बिटवीन द सनसेट एंड डार्कनेस।
जिसमें आपके अस्तित्व की पूरी रिपोर्ट और डिस्क्रिप्शन लोगों के सामने न हो, दैट इज नोन एज अ ट्विलाइट एग्जिस्टेंस। नाउ देयर इज समरी एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ दिस चैप्टर। डियर फ्रेंड्स, दीज पॉइंट्स विल फॉर्म शॉर्ट क्वेश्चंस। इनको आपको ध्यान रखना है। जो एग्जाम में छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इस समरी में से ही मिल जाएंगे आपको, सो बी केयरफुल व्हाइल गोइंग थ्रू देम। द गिवन चैप्टर इज एन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द ऑटोबायोग्राफी ऑफ नेल्सन मंडेला, और जो नाम था ऑटोबायोग्राफी का वो था लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। ऑटोबायोग्राफी, जब आप अपनी लाइफ की स्टोरी खुद ही लिख रहे हो, देन इट इज नोन एज ऑटोबायोग्राफी। दिस एक्सट्रैक्ट टॉक्स अबाउट द हिस्टोरिक ओकेजन। हिस्टोरिक का मतलब एक ऐतिहासिक पल था, और डेट थी 10 May 1994। इस दिन नेल्सन मंडेला ने साउथ अफ्रीका की नॉन रेशियल गवर्नमेंट की फर्स्ट प्रेसिडेंट के रूप में शपथ ली थी। तो ये दिन बड़ा ही इम्पोर्टेंट था। फर्स्ट, साउथ अफ्रीका फ्री हो चुका था। सेकंड, डेमोक्रेसी वहां पर इंस्टॉल हो रखी थी, और फर्स्ट प्रेसिडेंट उस दिन शपथ लेने जा रहे थे, और वो थे नेल्सन मंडेला, जो ब्लैक भी थे लेकिन ये गवर्नमेंट नॉन रेशियल थी। दैट्स व्हाई द डे वाज इंपॉर्टेंट। वेरियस डिग्निटरीज, डिग्निटरीज का मतलब होता है मेहमान, एंड वर्ल्ड लीडर केम टू साउथ अफ्रीका टू विटनेस द इनॉग्रेशन ऑफ न्यूली बॉर्न डेमोक्रेटिक हिस्ट्री ऑफ साउथ अफ्रीका। एक नए डेमोक्रेटिक हिस्ट्री की बिगनिंग हो रही थी। सो मैनी डिग्निटरीज, रेस्पेक्टफुल पर्सन्स, वर्ल्ड लीडर केम देयर। द सेरेमनी टुक प्लेस इन द सैंडस्टोन एम्पीथिएटर फॉर्म्ड बाय यूनियन बिल्डिंग इन प्रिटोरिया। आपको ये याद रखना है कि ये जो सेरेमनी हुई है वो हुई है सैंडस्टोन एम्पीथिएटर में। कहां पर बना हुआ था ये? यूनियन बिल्डिंग में बना हुआ था। सिटी का नाम क्या है? प्रिटोरिया है। On this day, South Africa's first democratic non-racial government was going to be installed. इस दिन साउथ अफ्रीका की नई गवर्नमेंट सेटअप होने जा रही थी। In his speech, Nelson Mandela pledged. Pledge का मतलब उन्होंने कसम ली कि he will liberate his people. Liberate word का मतलब होता है अपने लोगों को आजाद करवा देंगे from the continuing bondage of poverty. Poverty का मतलब गरीबी से आजाद कराएंगे। Deprivation, ऐसी कोई भी चीज ना हो जिनसे उन्हें वंचित रखा जाएगा। Suffering, किसी भी प्रकार की suffering नहीं होगी। Gender की कोई problem नहीं होगी। It means there will be no difference between male and female and other type of discrimination. Everything will be what ended. So a new South Africa will be born according to Nelson Mandela. Let us move to the next slide. Nelson Mandela in his speech thanked. जी हाँ, उन्होंने सभी को thanks दिया, धन्यवाद दिया, all the distinguished international guests for giving their precious presence. Precious को अपन कहते हैं अमूल्य या बहुमूल्य। उन्होंने उनकी उपस्थिति के लिए धन्यवाद दिया on the occasion of the common victory for justice, for peace, for human dignity. नेल्सन मंडेला ने माना कि इस दिन जस्टिस यानी न्याय की जीत हुई है, पीस यानी शांति की जीत हुई है, और ह्यूमन डिग्निटी का मतलब होता है कि एक एज अ ह्यूमन बीइंग आपको जो रेस्पेक्ट मिलना चाहिए उसकी ये जीत हुई है। तो मंडेला ने कहा कि ये इन तीनों चीजों की जीत है, और इस अवसर पर जो भी लोग वहां पर आए थे, ही थैंक्ड देम। देयर वॉज अ स्पेक्टेक्यूलर एरे ऑफ साउथ अफ्रीकन जेट्स। जितने भी एरोप्लेन वगैरह थे, हेलीकॉप्टर्स थे, एंड द ट्रूप्स करियर्स थे, दे मूव्ड इन स्काई इन अ परफेक्ट फॉर्मेशन ओवर द यूनियन बिल्डिंग। कुल मिला के एक तरीके का एयर शो ऑर्गेनाइज किया गया, वेयर ऑल द डिफेंस फोर्सेज वर शोइंग देयर लॉयल्टी टू न्यू साउथ अफ्रीका। At that time, Nelson Mandela reminded, उन्हें एक चीज की याद आई, that not so many years before, the same military officers would not saluted but arrested him. जी हाँ, जब Nelson Mandela अपने struggle को continue रख रहे थे, उस समय
वही मिलिट्री ऑफिसर जो आज नेल्सन मंडेला को सैल्यूट कर रहे हैं वो आए और उन्हें बिल्कुल हेजिटेशन नहीं हुई थी जब उन्होंने नेल्सन मंडेला को अरेस्ट करके प्रिजन में ले गए। लेकिन आज माहौल बिल्कुल अलग था, तो आज क्या था देखते हैं। बट नाउ दे ऑल वर लॉयल टू हिम। लॉयल का मतलब होता है वफादार। आज वही लोग नेल्सन मंडेला के प्रति वफादार थे और साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट के प्रति भी वफादार थे। तो एक आउटलुक और नजरिए में जो परिवर्तन है वो इस पॉइंट के थ्रू समझाया गया है। ऑन दैट डे टू नेशनल एंथम्स वर प्लेड। जी हाँ, दो नेशनल एंथम थी, एक तो ब्लैक की थी और एक व्हाइट की थी। दोनों को प्रेजेंट किया गया। एक नेशनल एंथम व्हाइट के विजन को बता रही थी तो एक ब्लैक के विजन को बता रही थी। तो मंडेला ने कहा कि वो टाइम दूर नहीं है जब दोनों एक दूसरे की नेशनल एंथम को लर्न कर देंगे, वो भी बाई हार्ट। तो मंडेला को ये पूरा विश्वास था कि चीजें समझने में ज्यादा दिन नहीं लगेंगे। द ब्लैक विल एक्सेप्ट द व्हाइट एंड द व्हाइट विल एक्सेप्ट द ब्लैक नेचुरली। द सिस्टम ऑफ अपार्थेड। अपार्थेड का मतलब होता है वही ब्लैक और व्हाइट के बीच का डिस्क्रिमिनेशन। इसकी शुरुआत हुई थी इन द फर्स्ट डिकेड ऑफ 20th सेंचुरी। दोस्तों 20th सेंचुरी 1900 से शुरू होती है और 1999 तक चलती है। सिंस हम फर्स्ट डिकेड की बात कर रहे हैं तो ये लगभग 1910 के आसपास की बात है जब एंग्लो बोअर वॉर हुआ था। इस वॉर के बाद में व्हाइट पीपल ने अपनी रेशियल गवर्नमेंट सेटअप कर ली थी, कहां पर? साउथ अफ्रीका में। तब से ये डिस्क्रिमिनेशन की पॉलिसी चली आ रही है। तो अगर आपको पूछा जाए कि अपार्थेड की कब शुरुआत हुई, देन यू हैव टू रिमेंबर दैट इन द फर्स्ट डिकेड ऑफ 20th सेंचुरी आफ्टर फ्यू ईयर्स ऑफ बिटर एंग्लो बोअर वॉर। नाउ अदर पॉइंट्स आर The white skinned peoples of South Africa then developed a system of racial domination against the dark skinned people of their own land. जी हाँ, एंग्लो बोअर वॉर के बाद में वाइट पीपल ने अपनी सुप्रीमेसी को सेटअप किया अगेंस्ट द ब्लैक एंड द ब्लैक वर डिस्क्रिमिनेटेड। इस सिस्टम को एंड करने के लिए कई अफ्रीकन लीडर्स आए और कई अफ्रीकन लीडर्स ने अपनी लाइफ को सैक्रिफाइस कर दिया। तो मंडेला गिव्स ऑल ऑफ देम अ ग्लोइंग ट्रिब्यूट। मंडेला उन सभी को श्रद्धांजलि देते हैं और श्रद्धांजलि देते हुए वो क्या कहते हैं, मंडेला गेव अ ग्लोइंग ट्रिब्यूट। दोस्तों इस वर्ड को याद रखना है, ट्रिब्यूट का मतलब श्रद्धांजलि। टू ऑल द मार्टियर्स। मार्टियर्स का मतलब होता है शहीद। Of South Africa who sacrificed their life for the sake of South Africa. He told that he was the sum of all those African patriots. ये एक बहुत अच्छी बात हमें यहाँ देखने को मिलती है। नेल्सन मंडेला ने फ्रीडम का क्रेडिट खुद को नहीं दिया। उसने कहा कि जितने भी साउथ अफ्रीका के मार्टियर्स हुए हैं उनसे नेल्सन मंडेला ने इंस्पिरेशन गेन किया है। उन्हीं की क्वालिटीज और करेक्टरिस्टिक्स को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने यह जीत हासिल की है। सो लुक वंस अगेन, ही टोल्ड दैट ही वाज द सम ऑफ ऑल द अफ्रीकन पैट्रियट्स हु सैक्रिफाइस्ड देयर लाइफ फॉर द सेक ऑफ द नेशन। ही वाज डीपली ग्रीव्ड दैट ही वाज नॉट एबल टू थैंक देम सिंस मोस्ट ऑफ द पीपल थे दे हैव डाइड। उनकी डेथ हो चुकी थी, इनके नाम चैप्टर में दिए गए हैं। उसने कहा भाई मैं अभी उन्हें थैंक तो नहीं दे सकता बिकॉज दे आर नॉट प्रेजेंट, उनकी डेथ हो चुकी है। अगर वो आज देखते कि उनके सेक्रीफाइस ने क्या अचीव किया है तो उन्हें बहुत खुशी होती। तो ये बताता है कि नेल्सन मंडेला एक ग्रेट पर्सन थे। कभी भी उन्होंने खुद ने सक्सेस का क्रेडिट लेने की कोशिश नहीं की। उन्होंने सारे पैट्रियट्स को याद रखा और मार्टियर्स को याद रखा जिन्होंने अपनी लाइफ को सैक्रिफाइस कर दिया था। He told people that people must learn to hate। उन्होंने कहा लोगों को हेट करना सीखना चाहिए if they can learn to hate।
अगर किसी को घृणा करना सिखाया जा सकता है कि किसी को डिसलाइक करो तो उसको सिखाओ। इफ इट इज सो दे कैन बी टॉट टू लव। अगर आप किसी को हेट सिखा सकते हो देन ऑब्वियसली इट इज नेचुरल फॉर यू टू लव, फॉर लव कम्स मोर नेचुरली टू ह्यूमन हार्ट देन इट्स अपोजिट। सिंपली इसका मीनिंग निकलता है लव एक नेचुरल इमोशन होती है ह्यूमन हार्ट में। हैट्रेड की जो फीलिंग होती है वो ह्यूमन बींग कभी भी लेकर पैदा नहीं होता है। नेल्सन मंडेला टोल्ड दैट इफ ह्यूमन कैन बी टॉट टू हेट अदर्स इट इज वेरी नेचुरल दैट वी कैन टीच देम टू लव अदर्स। तो उन्हें ये उम्मीद थी कि अब ब्लैक विल टीच देयर चिल्ड्रन टू लव द वाइट एंड द वाइट विल टीच देयर चिल्ड्रन टू लव द ब्लैक। तो एक नए सिस्टम की शुरुआत होगी एंड ही एक्सपेक्टेड इट। For him, a man has twin obligation. Nelson Mandela ने अपने इसी autobiography में बताया कि आदमी की दो duties होती है, एक अपने परिवार के प्रति, दूसरे अपने देश और समाज के प्रति। He reminds that in his country, it was almost impossible for a man of his birth, एक black person के लिए impossible था to fulfill both the duties. तो जब उन्हें रोका गया अपनी ड्यूटी को पूरा करने के लिए फिर उन्होंने इस स्ट्रगल की शुरुआत की, अल्टीमेटली जीते एंड नेल्सन मंडेला बिकेम द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ डेमोक्रेटिक साउथ अफ्रीका। नेल्सन मंडेला आल्सो टेल्स दैट ही वाज नॉट बोर्न विद अ हंगर टू बी फ्री। उन्होंने कहा मेरा जो जन्म हुआ था उस समय There was no hunger to become free. Freedom ki unme koi bhi aisi lalsa nahi thi. I was born free, free in every way that I could know. But later, jab wo grow hote hain, then he came to know that he is not provided that freedom which is provided to other human being. Ya, unhein aur un black ko wo freedom nahi mil rahi thi that the white people were enjoying. And from there was a birth of hunger for freedom. तो वहां से उन्होंने अपने स्ट्रगल की शुरुआत की। I hope you were able to understand the chapter. The rest of the chapter along with some question answers will be discussed in part 2 of Long Walk to Freedom. Thank you. Jai Hind.